ये गलका बन के तैयारी हो गया है। नामिया काटे हैं, ये गुड़ लिए हैं, ये किशमिश है, ये काजू है, ये बादाम है, ये देखिए ये काजू है। अब इसमें ये सब कुछ डाल दिया जाएगा। ये गलका बन के तैयारी हो गया है। देखिए अब ये इतना कलौंजी मसाला पीस के मिक्सी में डाल दे रहे हैं। कलौंजी मसाला पीस गया है, इसमें डाल दे रहे हैं।